عِبَادِهِ الَّذِينَ اصْطَفَىٰ أَمَّا بَعْدُ عَنْ صَفْوَانِ ابْنِ سُلَيْمٍ عن عدة من أبناء أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عن آبائهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إلا من ظلم معاهدا أو انتقصه وكلفه فوق طاقته أو أخذ منه شيئا بغير طيب نفسه فأنا حجيجه يوم القيامة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أبو داود شریف کی یہ روایت میں نے تلاوت کی ہے. نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خبردار جس شخص نے اس شخص سے ظلم کیا جس سے اس کا معاہدہ ہو چکا ہے، یا اس کے حق کو ضرر پہنچایا، یا اس کی طاقت سے زیادہ اسے تکلیف دی، یا اس کی رضامندی کے بغیر اس سے کوئی چیز لی، تو میں ان سے قیامت کے دن جھگڑوں گا. اللہ تعالیٰ نے سورہ حج کی 41ویں آیت میں مہاجرین صحابہ کی ایک خوبی بیان فرمائی ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ اگر ان کو زمین میں حکومت و اقتدار دے دیا جائے تو یہ لوگ اپنے اقتدار کو ان کاموں میں صرف کریں گے، یعنی نماز قائم کریں، زکاة ادا کریں، نئے کاموں کی طرف لوگوں کو دعوت دیں اور برے کاموں سے لوگوں کو روکیں. یہ آیت ہجرت مدینہ کے فوراً بعد اس وقت نازل ہوئی جبکہ مسلمانوں کو زمین کے کسی بھی حصے پر حکومت و اقتدار حاصل نہ تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں پہلے ہی خبر دے دی کہ جب ان کو اقتدار حکومت ملے گا تو یہ دین کی اہم خدمات انجام دیں گے اور مکمل نفاذ شریعت کا فریضہ انجام دیں گے. اللہ رب العزت کی یہ قبل از وقت خوشخبری اسی طرح پوری ہوئی کہ چاروں خلفائے راشدین جو کہ مہاجرین میں سے تھے، نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے زمین میں ان کو حکومت اور سلطنت عطا فرمائی. خلافت کا لفظی مطلب نیابت اور جانشانی ہے، اور اسلامی اصطلاح میں خلافت اس حکومت کو کہتے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین اسلام کو مضبوط اور مستحکم کرے، اور دینی احکام کو عوام میں نافذ اور جاری کرے، اور جو شخص یہ ذمہ داری انجام دے اسے خلیفہ کہتے ہیں، جس کا تمام ملکی اور قومی نظم و نسق کا طریقہ نبوت کے مطابق ہو. آج تاریخ کے اوراق گواہ ہیں کہ خلفائے راشدین کا دور تاریخ اسلام کا سنہری دور ہے. مسلمان مورخین نے اس دور کے ایک ایک پہلو کو اجاگر کیا ہے، لیکن غیر مسلم مورخین کو بھی یہ لکھنا پڑا کہ خلفائے راشدین کا دور نہایت شاندار دور تھا، اور ان کا عہد خلافت دنیا بھر کی حکومتوں کے لیے ایک مثالی حقیقت رکھتا ہے. اس دور میں جہاں تمام مسلمانوں کے ہر طرح کے حقوق کا خیال رکھا جاتا، وہاں ذمیوں کے حقوق کا خاص خیال رکھا جاتا. لفظ ذمی ذمہ سے بنا ہے، ہم اردو میں بھی یہ لفظ استعمال کرتے ہیں، یہ فلاں کام فلاں کے ذمے ہے یا میری ذمہ داری ہے. ذمے کا مطلب یہ ہوتا ہے عہد و پیمان، ضمانت، نگرانی. لہذا ذمے کا مطلب ہوا ذمے والا. اسلامی اصطلاح میں ذمی کا مفہوم یہ ہے کہ وہ غیر مسلم جو اسلامی ریاست میں رہتے ہوں اور اسلامی حکومت نے ان کے مال و جان اور ان کی آبرو کی حفاظت کی ذمہ داری قبول کر لی ہو.
आजकल शहरियत और इल्म सियासियात में इनको अकलियत कहा जाता है। जिस तरह मुसलमान रियाया की इज्जत आबरू और जानो माल की हिफाजत और उनकी खुशहाली इस्लामी हुकूमत का फरीजा है, इसी तरह गैर मुस्लिम अकलियत का तहफ्फुज़ और खुशहाली भी इस्लामी हुकूमत का फर्ज है। गैर अकलियत माशी तौर पर भी आज़ाद होते हैं, जो पेशा चाहे इख्तियार करें। अकलियतों को हर तरह मजहबी आज़ादी हासिल होती है, बशर्ते के मुसलमानों के मजहबी जज्बात को इससे ठेस न लगती हो। अकलियतों को मुसलमानों के साथ मुआशरती मुसावात भी हासिल होती हैं। अव्वलीन दौर में जिम्मियों यानी अकलियतों के मानो जान की हिफाजत के बदले उन्हें एक मामूली सा टैक्स अदा करना पड़ता था, जिसे जिजिया कहा जाता है। बच्चे, बूढ़े और माजूर अफराद इस टैक्स से मुस्तस्ना होते हैं, और जो जिम्मी माजूर या मोहताज होता उसे कौमी बैतुल माल से वजीफा मिलता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्त में जिम्मियों यानी अकलियतों के हुकूक की हिफाजत की बड़ी ताकीद फरमाई थी। इसीलिए हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इनका खुसूसी ख्याल रखते थे। आधे रिसालत में अकलियतों के हुकूक मुतय्यन हो चुके थे। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में भी उनको वही हुकूक हासिल रहे और नए जिम्मियों को भी वही हुकूक अता किए। चुनाचे हीरा के ईसाइयों से जिम्मेदारी का मुआहदा करते हुए तय पाया कि इनकी खानकाहें और गिरजे मुनहदिम नहीं किए जाएंगे और ना कोई ऐसा महल गिराया जाएगा जो उनके दुश्मनों से बचाव के काम आता हो। नाकूस बजाने की मुमानात न होगी और न तावार के मौके पर सलीब निकालने से रोका जाएगा। अकलियतों के लिए जिजिया की सूरत का टैक्स भी नहायत आसान था और बहुत से जिम्मी इससे मुस्तस्ना कर दिए जाते थे। चुनाचे हीरा के 7,000 बाशिंदों में से 1,000 बिल्कुल मुस्तस्ना थे और बाकी अकलियती अफराद से 10-10 दिरहम सालाना लिया जाता था। और अपाहज और नादार जिम्मियों से मखसूस टैक्स नहीं लिया जाता था और उनकी किफालत का बैतुल माल जिम्मेदार था। ये एक बहुत बड़ी हकीकत है कि किसी हुकूमत के अदल व इंसाफ और मुसावात को जांचने का सबसे बड़ा मेयार ये है कि इस हुकूमत का तर्ज अमल गैर कौमों के साथ कैसा है और उस हुकूमत में अकलियतों को क्या हुकूक हासिल हैं और रियासत अकलियतों की खुशहाली के लिए क्या किरदार अदा कर रही है। इसी मेयार के एतबार से आहद फारूकी अदल मुसावात का नमूना था। हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में अरब के दो हमसाया हुकूमतें थीं, एक रोम और दूसरी फारस। ये दोनों हुकूमतें आहद फारूकी में इस्लाम के जेरे साया आईं। इन दोनों हुकूमतों का तर्ज अमल खुद अपनी कौम की रियाया के साथ गुलामों से भी बदतर था, तो दूसरी मातहत कौमों का हाल खुद ही सोच लीजिए कि क्या होगा। लेकिन जब यही कौमें इस्लाम के जेरे नगी हुई तो इनकी हालत ही बदल गई। हर तरह के जायज़ हुकूक और जायज़ आज़ादी दी गई और अकलियतों को खुशहाली नसीब हुई। किसी कौम के हुकूक बुनियादी तौर पर तीन चीज़ों से मुताल्लिक होते हैं, जान, माल और मज़हब। इनके अलावा बाकी हुकूक इनके तहत आ जाते हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने तमाम मफ्तूहा कौमों के इन तीनों बुनियादी हुकूक का जिक्र किया। उस दस्तावेज का आगाज इन कलिमात से होता है, ये वो अमान है जो खुदा के गुलाम अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अहले ईलिया को दी। ये अमान जानो माल, गिरजा, सलीब, तंदुरुस्त, बीमार, उनके तमाम अहले मजहब के लिए। मुस्तरद तारीख का मुताला किया जाए तो मालूम होता है कि अकलियतों के साथ ये हुस्न सलूक सिर्फ चंद मकामात के लिए नहीं था, बल्कि अहले जुर्जान के लिए मुराद के अल्फाज गवाह हैं।
आज़रबाईजान का मुआहदा, मुकान का मुआहदा, और फिर खुलफाए राशिदीन के वो खतूत मौजूद हैं जिसमें तमाम फाते जर्नैलों को और तमाम हुकूमत के जिम्मेदार अफराद को ताकीद की जाती थी कि अकलियतों का खुसूसी ख्याल रखा जाए। यहाँ तक कि अगर कोई मुसलमान अकलियतों में से किसी जिम्मी काफिर को कत्ल कर देता तो खुलफाए राशिदीन उसे क़िसास देते थे। चुनाचे अद्दराया में है कि कबीला बकर बिन वाइल के एक शख्स ने हीरा के ईसाई को कत्ल कर दिया तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला उन्होंने कातिल को मकतूल के वरसा के हवाले कर दिया और उन्होंने कत्ल का बदला देते हुए उस मुसलमान को कत्ल कर दिया। इसी तरह अकलियतों की अमलाक को कोई नुकसान पहुंचता तो उसको मुआवजा दिलाया जाता। एक मरतबा फौज ने शाम के एक जिम्मी के खेत को रौंद डाला था तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उसको बैतुल माल से 10,000 का मुआवजा दिलाया। फिर जिम्मियों से जिजे की शक्ल में जो टैक्स लिया जाता था उसकी हैसियत खुलफाए राशिदीन के मुआहदों में मौजूद है कि ये सिर्फ जिम्मेदारी और हिफाजत के लिए टैक्स था और इस टैक्स की वसूली में इंतहाई एहतियात की जाती थी और इस बात का बड़ा एहतमाम किया जाता था कि टैक्स की कोई रकम जबरन और जुल्मन वसूल न की जाए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में ज़िम्मियों ने शिकायत की कि हमारे आमिल हम पर सख्ती कर रहे हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको फौरन तहरीरी हिदायात रवाना की। इसी तरह एक मरतबा जिस इलाके में अकलीती रहते थे वहाँ की नहर में मट्टी ज़्यादा होने की वजह से आबपाशी में रुकावट पैदा हुई तो वहाँ के हाकिम को हुक्म दिया गया है कि वहाँ पर इनकी नहर में मट्टी निकाली जाए। तारीख की ये वो रोशन मिसालें हैं जो खुलफाए राशिदीन ने अकलियतों की खुशहाली का किस कदर फिक्र फरमाया है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का दौर है। एक मरतबा एक ज़ईफ़ शख्स को भीख मांगते देखा, पूछा भीख क्यों मांगता है? उसने कहा मैं अकलियत से ताल्लुक़ रखता हूँ, मुझ पर जिज़िया लगा हुआ है और मैं जिज़िया अदा करने की ताकत नहीं रखता। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उस अकलियती को अपने घर ले गए और कुछ नक़द दिया और फिर दारोगा से किला भेजा कि इस किस्म के लोगों से जिज़िया न लिया जाए और बैतुल माल से वजीफ़ा मुकर्रर कर दिया जाए। गैर मुस्लिम अकलियतों से खुलफाए राशिदीन का तर्ज़ अमल, उनकी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़, उनकी खुशहाली के फिक्र, यकीनन ये सब कुछ शरीयत इस्लामिया के निफाज के समरात थे। व आखिर दावा।